अल्लाह के महबूब जब भी पानी पीते, पानी बच जाता, सहाबा में कतरा कतरा तकसीम हो जाता। एक दिन पानी बचा, अल्लाह के महबूब ने अपना लुआब दहन उसमें डाला, फरमाया मेरे साहबा आज तुमने नहीं पीना, जाओ जमजम के कुएं में डाल दो, तुम तो पी लेते हो, मेरी बाकी उम्मत का क्या बनेगा। फरमाया क़यामत की सुबह तक मेरी उम्मत के लोग आएंगे, जहाँ जमजम का पानी पिएंगे मेरे मुंह का लगा हुआ भी पानी उन्हें मिलता रहेगा। तो कुरान का सवाब है, कुरान पढ़ोगे इंशाअल्लाह। यहाँ कुरान पढ़ो, जन्नत में भी कुरान नसीब होगा। कोई